अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपकी होस्ट। आप देख रहे हैं नेचर डिस्कवर। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इंसानी रवैया और इंसानी फितरत। क्या ये आपस में जुड़े हुए हैं या हम इनको अलग-अलग कर सकते हैं? एक तो आप फितरत फितरत वो होती है जो आप पैदाइशी लेकर आते हैं, आप बड़े होते हैं वो देखते हैं। और एक आपका रवैया होता है जो आप आस-पास के लोगों को देख के सीखते हैं। तो इनमें क्या फ़र्क कर सकते हैं? हाँ, तो आइए हम इसमें अपने गेस्ट से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। उम्मीद करता हूँ कि हमारा चैनल नेचर डिस्कवर देखने वाले जितने भी हैं वो खुश होंगे और हंसते मुस्कुराते रहेंगे और दूसरों को भी खुश रहने देंगे। तो आज जो बात हो रही है कि फितरत और जो है रवैया, कि इनका आपस में कोई तालमेल है, कोई कहते हैं ना गठजोड़ है या नहीं। देखिए ये एक बड़ा ही ट्रिकी टॉपिक है ना। इसमें आप अगर आप कहें कि यार फितरत ये है तो रवैया भी वही होगा इंसान का, लेकिन मेरा ख्याल है कि दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है। फितरत जो होती है वो आहिस्ता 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 आपकी पैदाइश के बाद आपकी मैच्योरिटी तक, आपके बड़े होने तक, अगर आपकी एक फितरत है तो आई थिंक वो कायम रहती है, वो कभी बदलती नहीं है। ठीक है ना। अगर आपकी फितरत में धोखा है तो यकीन करें आपको कोई नहीं बदल सकता। ठीक है। अगर आपकी फितरत में वफा है तो ये भी यकीन जान लें कि उसको भी कोई नहीं बदल सकता। ये तो हकीकत है है। ना। तो ये हकीकत है। आपकी फितरत में जो चीज है वो आपकी आखिरी सांस तक वही रहेगी, वो नहीं तब्दील होगी। ठीक है ना। आई थिंक सो। जरूरी नहीं कि आप सब मुझसे एग्री करें। ठीक है ना। ये मेरा मानना है, ये मैं आपको बयान कर रहा हूँ, मेरा मानना है सर। कि हो सकता है कि करोड़ों और लाखों लोग ऐसे हो जिनका ये मानना ना हो, वो इस बात पे ईमान रखते हो, वो इस बात पे यकीन रखते हो कि नहीं ये फितरत ठीक भी है। हम बदल सकते हैं लोगों की। नहीं, ठीक है मेरा ना। ख्याल नहीं जैसे फसलत कुछ और नहीं फितरत नहीं बदलती। बदलती। हाँ, थोड़ा-सा रहन-सहन और रवैये बदल कुछ लोग जाते हैं। कहते हैं जैसे कोई गैदरिंग से और चीजों से बड़ा फर्क पड़ता है। अगर अच्छे लोगों के साथ उठेगा बैठेगा तो उसकी फितरत, उसकी नेचर चेंज हो जाती है। ये वजह कुछ अडॉप्ट थोड़ा बहुत पड़ता है। कुछ अडॉप्ट करता है वो लोगों से, अच्छे लोगों से। बुरे लोगों के साथ बैठेगा तो फितरत उसकी बुरी होती चली इस जाएगी। जगह मैं एक छोटी-सी बात ऐड करना चाहूँगी, हम्म। ये कंडीशन के ऊपर आता है। वैसे आज आपका जुमला मैं बोलना चाहिए एक हम्म। अलग टॉपिक है। हम्म। लेकिन ये है कि क्या आप सीखना चाहते हैं हाँ ऐसा ही या आप नहीं सीखना चाहते? है, ऐसे ये ही है। वो लोग हम्म। अपनी फितरत को शायद बदल सकते हैं, हम्म। जो सीखना चाहते हैं। जो सीखना चाहते हैं। लेकिन समटाइम्स क्या होता है कि आप होता है क्या है कि अगर मुझे इस वक्त मिसाल याद नहीं आ रही, जैसे आपको झूठ बोलने की फितरत, आपकी फितरत में झूठ बोलना है। अच्छा जी। अब आप सुबह से शाम तक 20 लोगों में उठे बैठे हैं और उनमें सब के सब वो लोग थे जिनकी फितरत में भी झूठ बोलना था। ठीक है ना। कि आपका डेली का उठना बैठना भी उन्हीं लोगों में है जो कि झूठे हैं, झूठ बोलते हैं। तो आई थिंक आपकी फितरत और पक्की हो जाएगी हाँ, और बढ़ जाएगी, क्योंकि आप कहीं भी जो है ना अपने आप को शाय फील नहीं करेंगे। सोचेंगे अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो यार अगला भी तो बोल रहा था। ठीक है। वो भी तो बोल रहा है, क्या फर्क पड़ता है भाई, जाने दो, झूठ चलता है। ठीक है। ऐसा है, ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है। अगर आप का उठना बैठना उन लोगों में है जो सिर्फ सच्ची बात करते हैं, जो खरी बात करते हैं, और सुबह से शाम तक जो आपसे सिर्फ सच्ची सच और हक की बात करते हैं, तो आई थिंक सो अगर आपकी फितरत में झूठ बोलना आ रहा हो तो आपके अंदर एक बेचैनी और अपने आप को मिसफिट मिसफिट करेंगे, फील करेंगे उन लोगों के अंदर। तो शायद आप बेहतर बनाने की कोशिश करें उसको। ठीक है ना। तो ये तो हो गई फितरत के ऊपर बात, की फितरत बदल सकती है या नहीं बदल सकती, या मेरा उसका तो ये ख्याल गैदरिंग है से कि फितरत नहीं बदल या उठने सकती। बैठने से उसमें कोई फर्क आ सकता है। आदत तो बदल सकती है आदत आपकी। आदत अच्छा, दूसरी बात है कि फितरत का रवैये से आई थिंक से कोई ताल्लुक नहीं है। नहीं। क्योंकि इसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि कहते हैं कि औरत के आंसू और मर्द की हंसी पे कभी नहीं जाना चाहिए। ठीक है ना। कहते हैं कि मर्द औरत की फितरत में रोना होता है भाई। ठीक है ना। अब उसकी अगर फितरत में रोना है तो रोना एक रवैया भी कह सकते हैं रोने को, कि आपने अगर कोई गलत बात कही तो अगले को रोना आ गया। ठीक है। या आपने कोई ऐसी बात किया, किसी मर्द ने कहका लगा दिया, तो वो जो होता है वो सिचुएशन के हिसाब से रवैया हो जाता है जो इंसान इख्तियार करता है। अच्छा, फर्ज करें कि मेरी फितरत में एक बहुत बुरी चीज है कि अगर मुझे किसी ने गाली दी तो मुझे इतना शदीद गुस्सा आता है कि फर्ज कर रहा हूँ, एज्यूम कर, मैं ऐसा हूं नहीं, बात कह रहा हूँ कि मुझे इतना शदीद गुस्सा आता है कि मैं सारी दुनिया को आग लगा। लेकिन इट्स हैपेंड विद मी, अनफॉर्चुनेटली। फर्ज करें अगर कि किसी ने मुझे गाली दी, ठीक है ना, मेरा बचपन का दोस्त मेरे साथ खड़ा जो जानता है कि गाली सुनने के बाद इसका सर फाड़ देगा, ये दुनिया को आग लगा देगा, लेकिन उसको वो मैं गाली सह गया और मैं हंस दिया। ठीक है। तो वो मेरा उस पर रवैया था जो मैंने उसके अगेंस्ट इख्तियार किया। ठीक है ना। फितरत के अगेंस्ट जाके
फितरत मेरी कुछ और है, मैं उसके बिल्कुल अगेंस्ट जाके अपना रवैया उस वक्त मैंने उस बंदे से बहुत सही रखा और कहा कि अल्लाह तुम्हारी इस्लाह करे या वट एवर कुछ भी कहा, और मैंने बात को खत्म कर दिया। तो फितरत मेरी कुछ और थी, लेकिन मैंने रवैये से अगले बंदे को पानी पानी कर दिया। हम्म, तो ऐसा फितरत ऐस, आपकी जैसी भी हो। ऐसा भी हाँ मेरे लिए हाँ होता है कि हाँ। ऐसा जैसे आपने जो कहा तो हम्म, वो पसंदीदा शख्सियत के साथ होता है। होता है। आप जब नॉर्मली अगर सिर्फ फितरत की बात हम्म, करेंगे ना, अगर आपको किसी से आदत पड़ जाए किसी से नफरत करने की, तो आपको दुनिया में हर कोई बुरा ही लगेगा। हाँ बुरा ही और अगर लगेगा। आपकी फितरत में मोहब्बत है, केयरिंग है, आपको कोई कितना भी रोक ले, आप ना चाहते हुए भी किसी की चप्पल उठा के भी दे देते हैं, चप्पल आगे। ना चाहते हुए भी कि आप किसी का दुपट्टा गिर गया तो हमने दुपट्टा उठा के दे दिया। तो ये एक फितरती अमल होता है। और मैं हाँ, बहुत स्ट्रॉन्ग बिलीव करती हूँ कि मेरा तजुर्बा भी रहा है, लोग नहीं बदलते। नहीं बदल। अच्छा, मैं आपको एक बात तो यहाँ पर हो सकता है बहुत सारे लोग अगर सुन रहे हैं, सुनना चाहिए सुनना यार, चाहिए, सुनना है। वो ये सोचते हैं कि जैसे अगर मैंने कहा कि मैंने जो मिसाल दी थी ये मुनाफिकत में आ जाती है कि यार मेरे दिल में कुछ था, जुबान पे कुछ था। तो आई थिंक ये मुनाफिकत में नहीं आती है। ये सिचुएशन के हिसाब से अगर मेरे सामने एक ऐसा शख्स है जिसकी बहुत इज्जत और अदब करता हूँ, उसकी मुझसे कोई गलत बात निकल भी गई है, फितरत को चेंज करते हुए मैंने अपने रवैये से उसके साथ सिचुएशन को ऐसे हैंडल किया कि ना कि उसको मेरी बात बुरी लगी ना मुझे उसकी बात बुरी लगे, लेकिन मैंने उसको 5 मिनट बाद उस बात को वहीं खत्म करके भुला दिया, खत्म कर दिया। ठीक है, तो ये मुनाफिकत नहीं है। हाँ, अगर मैंने उस वक्त में चुप हो गया, ठीक है ना, मैंने उसकी गालियां उसकी बुरी बात सह ली और बाद में अपने घर जाके अपने भाई से, अपनी बहन से, अपनी बीवी से, अपनी अम्मी से रोजाना उस शख्स का नाम ले लेके गालियां बक बक के कह रहा हूँ कि मैं तो सह गया, मैं तो चुप हो गया। ये विश्वास है, नहीं, बात एक आपने। बात है तो बाद में आपको तो फिर ये मुनाफिकत हो जाती है हाँ, कि फिर या तो आप उससे मिले नहीं, उसको छोड़ दें। मेरा कहने का मतलब है हम्म, ऑन द स्पॉट ना हम्म, आपको जो भी करना है वो करें, अरे उसके बाद उसमें रिग्रेट ना आए। आप तो। आपने जो कर दिया, हाँ। अगर आपने उस दिन में बेहतरीन हम्म, तो उसके लिए हम्म, किया है, हम्म, तो बाद में रिग्रेट कैसा। तो। और हाँ, तो इसलिए बेहतर है कि वो जो वक्त पे हो गया है काम वो अच्छा है। फितरत जो है कभी चेंज नहीं होती, रवैया आपके बदल जाते हैं लोगों को देख के, सिचुएशंस के हिसाब से, रिश्तों के हिसाब रिश्तों से, के हिसाब से आपका रवैया सिचुएशन को बदल। देख के। बच्चों से आपका रवैया नरम होता है, बड़ों से आपका जो हमारे साथ के होते हैं उससे मीडियम रवैया होता है, और इसमें बुजुर्गों मैं से एक चीज आपका ऐड रवैया, करूंगी कि मेंटल स्टेट्स पे होता है, कभी हम गुस्से में होते कभी हैं, हमारा गुस्से में मूड होते हैं तो सही नहीं आपका होता है, रवैया अलग तो होता हम है। किसी से भी बदतमीजी कर जाते हैं, बाद में हम्म, महसूस होती है यार हम्म। हमने गलती कर दी। वही मैं कह रहा हूँ, फितरत में और मूड में बहुत फर्क है कि ये भी याद रखिएगा कि मूड इंसान के स्विंग्स होते रहते हैं, फितरत नहीं स्विंग होती, फितरत चेंज नहीं फितरत तो होती। है। वो और यार। फितरत आपको जो है ना, आपके आपको आपकी जो फितरत होती है ना, वो आपका रहन सहन, आपका घर, आपका खानदान बताती मैं फितरत पे आपको एक बड़ी अच्छी मिसाल दूंगा, सबने यकीनन सुनी होगी और किसी न किसी की नजरों से कानों से जरूर गुजरी होगी कि एक समंदर पार करना होता है तो एक कछुआ होता है और एक बिच्छू होता है। तो उन दोनों को समंदर पार करना था, तो कछुए ने कहा यार टेंशन क्या लेने की बात है, तुम मेरी पीठ पे बैठ जाओ और हम दोनों, मैं तैरते तैरते तुम मेरी पीठ पे, हम समंदर पार कर लेंगे। तो उसने कहा, कछुए ने, कि यार मैं तुम्हें बैठा तो लूं, देखिए तुम्हारी फितरत में डंक मारना है, तुम्हारी फितरत में डंक मारना है, ऐसा तो मुझे डंक मारोगे। कहता है नहीं नहीं यार, तुम मेरे काम आ रहे हो, मैं ऐसा क्यों करूंगा। तो ये दोनों चल पड़ते हैं, थोड़ा सा आगे जाते हैं तो अचानक जो बिच्छू है उसकी फितरत में डंक मारना था, उसने कछुए को डंक मार दिया। तो उसने कहा यार तुमने तो कहा था, कह रहे यार सॉरी यार ये मेरी फितरत में है। तो फिर कछुए ने कहा ओके, फिर कछुए ने अंदर समंदर डाइव मार दी। तो बिच्छू ने कहा तुम ये क्या कर रहे हो, कह रहा है ये मेरी फितरत में है। है। तो फितरत दोनों को ले डूबी उस वक्त। फिर मैं यही कहूंगा कि हाँ। हम किसी रिश्ते में या फितरत को पीछा करने की कोशिश कर रहे हैं, वरना कोशिश किया दोनों करें, डूबेंगे। दोनों डूबेंगे, तो इसलिए फितरत को बहुत पीछे रखें, रवैयों को अपने चेंज करते रहे सिचुएशन के हिसाब से, लोगों के हिसाब से, और जहाँ रहें खुश रहें, अपना ख्याल रखें। बहुत मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट टॉपिक पे। अल्लाह हाफिज़।